अस्सलाम वालेकुम, मैं नुमान तारिक लाहौर शादरा से। हमेशा की तरह जी माशाल्लाह ये भी 4 जोड़े फॉर सेल हैं। बहुत ही प्यारे जोड़े हैं, एक से बढ़ के एक जोड़े हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे। और जिस दोस्त भाई को पसंद आते हैं वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ठीक है जी, रब्ता नंबर है 033284990909। लोकेशन मेरी लाहौर शादरा है। ठीक है जी, विज़िट करें, तसल्ली करके जानवर ख़रीदें। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा जोड़ा है ये। ठीक है जी, कमगर पेयर है, बहुत ही कमाल है। रिंगों वाली आँखें हैं, नीले रिंगों वाली आँखें हैं। कबूतर है। नर इसका जो है वो पोर्शन केज में रहा है, उसका ये ज़रा कुंदा जोड़े को खरीदने के लिए आप लोकेशन पर विजिट भी कर सकते हैं। ठीक है जी, लोकेशन बाकी आपको मादी बताता परफेक्ट है, ब्रीडर जो है। ये स्पेयर का है माशाल्लाह। ये जोड़ा नंबर 2 है। ये ग्रे कलर की टैडी जोड़ा है माशाल्लाह बहुत ही प्यारा जोड़ा है। ये ग्रे पलके हैं, ग्रे पंजे हैं, माशाल्लाह बहुत प्यारी चीज़ है ये भी। ठीक है जी, मैं आपको लोकेशन बता रहा था। लोकेशन मेरी है लाहौर शादरा और जो रब्ता नंबर है 03328490909। वैसी पलक माशाल्लाह ये भी बहुत ही लाइट वेट जबरदस्त जोड़ा, बहुत ही प्यारी चीज़ है। लाइट वेट कबूतर हैं, बंद जोड़ है। बाकी आप शौक कर सकते हैं, क्वालिटी आपके सामने है। ठीक है जी, बहुत ही मुनासिब कीमत है। विज़िट करें, तसल्ली करके जानवर ख़रीदें। जो दोस्त भाई वो आउट ऑफ सिटी हैं वो कार्गो भी करवा सकते हैं। कार्गो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ होते हैं जी। ठीक है जी, लोकेशन मेरी लाहौर शादरा है। रब्ता नंबर है 033284990909। ये इस पेयर का इक्लोज़अप है जी माशाल्लाह। ऊपर वाला नर है, नीचे वाली मादी है। ये जोड़ा नंबर 3 है जी। ये चौधरी वाला टैडी जोड़ा है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा है। ये नॉर्मल कीमत से थोड़ा सा महंगा है, लेकिन चीज़ बहुत कमाल है। ठीक है जी, नर मादी दोनों के जोड़ बंद हैं। जिसके ये कुंदे पे ऑरेंज कलर लगा है ये मादी है, दूसरा नर है। ठीक है जी, ये सिर्फ निशानी के लिए रंग लगा है। मादी उड़ी है, कोई वो परवाजी हैं, वो कोई सस्ती मस्ती नहीं, बहुत प्यारी चीज़ है। ठीक है जी, बाकी आप शौक करें, विज़िट करके भी तसल्ली कर सकते हैं। ठीक है जी, तो बहुत प्यारा जोड़ा है। ठीक है जी, काली ये भी ग्रे नोकें, ग्रे पंजे, ग्रे पलकों वाला रिजल्टेड जोड़ा है। ठीक है जी, ये जोड़ा लगा हुआ है और अंडों पर बैठा हुआ है। माशाल्लाह बहुत प्यारी चीज़ है जी। खड़ी तख्ती के हैं, लाइट वेट कबूतर हैं, बिल्कुल गोली की तरह तेज़ हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारा जोड़ा है। ठीक है जी, आप शौक कर सकते हैं। इनके सफ़ेद कान, बल्ले मत्थे, नोकें, आँखें, चाल दाल, ये खड़ी तख्ती भी। ठीक है जी, सीधे होके खड़े होने का अंदाज़, बहुत प्यारी चीज़ें हैं। कलर स्कीम, पंजे और इसके जो पाँव में कड़ी हैं वो फिक्स हैं। ठीक है जी, ये जैनियन चौधरी सखी वाला है जोड़ा। ये इस पेयर का इक्लोज़अप है जी माशाल्लाह। ये जोड़ा नंबर 3 है। ये गोल्डन जोड़ा है माशाल्लाह, बहुत प्यारा जोड़ा है जी। ये भी लाइट वेट बंद जोड़, नर मादी दोनों के। ठीक है, लेफ्ट वाली मादी है जिसके पाँव में रिंग कोई नहीं, येलो रिंग वाला मेल है। तो बहुत प्यारी चीज़ है। ये भी लाइट वेट कबूतर है, नर मादी दोनों के जोड़ बंद हैं, जोड़ा लगा हुआ है। तो बहुत ज़बरदस्त जोड़ा है माशाल्लाह। इंशाल्लाह कोई भी दोस्त भाई ख़रीदेगा, इंशाल्लाह अच्छे लफ्ज़ों में याद करेगा जी। लोकेशन आपको फिर बताता चलूँ, लोकेशन मेरी है लाहौर शादरा और जो रब्ता नंबर है 033284990909। कार्गो आल पाकिस्तान है। विज़िट करके तसल्ली करके भी ख़रीद सकते हैं। ठीक है जी, माशाल्लाह बहुत ही प्यारे जोड़े हैं। खड़ी तख्ती के हैं, लाइट वेट बंद जोड़, किसी किस्म का फॉल्ट नहीं है। ब्रीडर हैं, गारंटी के साथ जोड़ा लगा हुआ है। तो हर किस्म की गारंटी है जोड़े की। कीमत भी बहुत मुनासिब है। ठीक है जी, रब्ता करें और इंशाल्लाह अच्छे लफ्ज़ों में याद करेंगे जो भाई ख़रीदेगा। ये इस पेयर का इक्लोज़अप है जी। अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।